Good morning students, I welcome you e-learning class from Aarti Montessori Academy. So students, we are doing your English work और English के अंदर हम कर रहे हैं vowel sound. So इससे पहले हमने A, E, I, O के सारे साउंड्स सारे वर्ड्स जो हैं जो हम कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग उनको कर लिया. अब हम कर रहे हैं यू के साउंड. तो यू के भी हमने दो साउंड्स ऑलरेडी कर लिए हैं. आई होप उनको अपनी नोटबुक में कर लिया होगा, लर्न भी कर लिया होगा. तो चलिए कुछ और यू से रिलेटेड साउंड्स हम देखते हैं, वर्ड्स देखते हैं. सो देयर आर 5 वॉवल्स in 26 letters in your alphabets. So अ जो वॉवल है उसको हम कर रहे हैं. तो यू सेज अ, यू सेज अ. जैसे यू जब से बनते हैं हम यू फॉर एम्ब्रेला. सो अ का साउंड आता है, यू का साउंड नहीं आएगा, राइट. सो अब यू अ और उसके साथ में ये क्या है टी. तो टी सेज ट, टी सेज ट. अब दोनों को कंबाइन करेंगे अ ट, अ ट, अच अट. दिस वन अ ब, अब अट अब यू टी का साउंड क्या है अट. सो वी नो वेरी वेल यू बी का साउंड क्या है अब इसके आगे कुछ और लेटर बनाएंगे तो वो कुछ नए वर्ड्स जो हैं हमें सामने दिखेंगे. सो यू कैन से है एच, एच सेज ह, एच सेज ह, ह अ ट, ह अ ट. कंबाइन दैट ह ट, हट, हट. न अ ट, नट, नट. क अ ब, क अ ब, कब, कब. ट अ ब, टब, टब. तो चलिए लिखना स्टार्ट करते हैं. कंप्लीट पेज पे इनको लिखना है, बार बार लिखना है आपको. लेट्स ट्राई टू मेक एच दैट इज ह, ह ट, हट, हट. मेक इट अगेन ह and t, hut. Next one is n, t, nut, n, t, nut. k, b, cub, k, b, cub. Next one is t, b, tub. Again t, b, tub. सो इसी तरीके से इन 4 वर्ड्स को आप कंप्लीट करेंगे, बार बार अपनी नोटबुक में लिखेंगे. कंप्लीट पेज पे आपको इसको राइट करना है. इसके साथ ही ए, ई, आई और यू के जो साउंड्स हैं वर्ड्स वो आपके कंप्लीट हो गए हैं. उन्हीं को हम फिर से रिवाइज करेंगे. आप भी पीछे वाले सारे जो वर्ड्स हैं उनको लर्न करते जाएंगे, साथ साथ में छोड़ना नहीं है उनको. और रीड करेंगे जितना लर्न करेंगे वो आपको उतने ही समझ में आएंगे. ओके स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन थैंक यू, हैव अ नाइस डे.